वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आशा। आज का लोग कहते हैं शुरू। हम तितलियों को पकड़े मगर वो पकड़ना ही नहीं देती। वो अंडे दे रही है, कभी किसी जगह पे अंडे देती हैं, कभी किसी जगह पे। अब मैं चाचू लोग घर के पास अंडे देती हैं और आप हम बिल्ला भी ले आए थे, वो आपको दिखाते हैं। और आप बताना भाई, हम अपने दोनों तोतों के नाम क्या रखें। चलो पीछे आ रहा है, तेरे पीछे आ रहा है। चलो मैं अभी मैं आके खाने में मंडी से लाते हैं, कंटेन भी लाती है। बाजू में बहुत नीचे गिरा देते हैं, सारा बाजू इतना गिरा पड़ा है पीछे में। अब दाने डालते हैं मुर्गी और मॉडल को। ये दाल में बाजू में पहले तो मैं डाल दिया था, पानी उड़न दिया था। ये मैं शरारती कर रहा था, ये भी इधर आ गया। तू क्या करने आया इधर? और देखने आए परिंदे? बिल्ला देखा है हमारा? बिल्ला अच्छा है, प्यारा है। आप इन्हें पानी डालते हैं, इसमें मिलानी है मेरे। इसमें दवाई भी मिलानी है, और कितनी मिलानी है? बस काफी है। एक है, कलर भी नहीं चेंज हुआ। थोड़ी सी और डालें बस।
डालते हैं पानी। कितना? बस इनका हम क्या नाम रखें आप कमेंट में लाजमी बताना, और तोतों का हम क्या नाम रखें आप लाजमी बताना। आज को कहते हैं खत्म, अल्लाह हाफिज। देन को हाँ सब्सक्राइब जरूर कर देना, लाइक कर देना।